डिश ड्राइंग रैक, ओके, मेड इन चाइना। इसको अनबॉक्स कर रहे हैं हम अभी। डिश रैक, चॉपिंग बोर्ड होल्डर, डिटर्जेंट होल्डर, 3 चीज़ें इस वाले में है। और जो है एक और बॉक्स है इसके अंदर से, जिसमें है बाउल रैक, नाइफ होल्डर और कटलरी होल्डर। ओके, इसमें क्या क्या चीज़ें आएंगी? 11 चीज़ें। बाउल रैक, डिश रैक, फ्रूट बास्केट, कटलरी होल्डर और चॉपिंग बोर्ड होल्डर, नाइफ होल्डर होकर, डिटर्जेंट होल्डर, क्रॉस बार और एल फ्रेम रैक और सक्शन कैप। जगह में जोड़ने के लिए क्या चाहिए? इस तरह से ये हो।